पूरी जिंदगी निकल जाएगी ये सब करने में, बाकी सब कब करोगे? बाकी सब क्या? 22 तक पढ़ाई, 25 पे नौकरी, 26 पे छोकरी, 30 पे बच्चे, 60 पे रिटायरमेंट और फिर मौत का इंतजार। ऐसी किसी पे लाइफ थोड़ी जीना चाहता हूं। तो फिर तुम क्या चाहते हो लाइफ से? मैंने रफ्तार, पागलपन, हर दिन इतना धमाकेदार होना कि मुझे अपनी दिल की धड़कनें अपनी कानों तक सुनाई दे। मैं उड़ना चाहता हूं नैना, दौड़ना चाहता हूं, गिरना भी चाहता हूं, बस रुकना नहीं चाहता।